दोस्तों क्या आपके साथ भी इंस्टाग्राम पर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। मान लो कि आपको इंस्टाग्राम पर कोई रील्स वीडियो जो है वो अच्छी लगती है और आप उस रील्स वीडियो को जो है वो अपनी गैलरी में सेव करना चाहते हो। होता क्या है, आप उस रील्स वीडियो को जो है वो अपनी गैलरी में सेव भी कर लेते हो, पर दोस्तों गैलरी में सेव होने पर जो है वो उस रील्स वीडियो को जो है वो आवाज़ नहीं आ पाती। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा कि अगर आपके साथ भी इंस्टाग्राम पर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, आप कोई भी रील्स वीडियो डाउनलोड करते हो तो उस रील्स वीडियो को जो है वो आवाज़ नहीं आ पाती, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिस ट्रिक को अप्लाई करने के बाद में आप अपनी स्टोरी को भी डाउनलोड कर सकते हो और अगर कोई रील्स वीडियो जो है वो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों आपने काफ़ी सारी वीडियो देखी होगी, पर दोस्तों मैं आपको 100% गारंटी देता हूं कि अगर आज आपने ये वीडियो देख ली तो आपको किसी भी वीडियो को जो है वो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपकी प्रॉब्लम जो है वो 100% सोल्व हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि अगर आपकी इंस्टाग्राम की रील्स जो है वो गैलरी में सेव होने पर जो है आवाज़ नहीं आती तो आप इस प्रॉब्लम को जो है वो कैसे सोल्व कर सकते हो। सबसे पहले तो दोस्तों आपने करना क्या है, आपने अपने इंस्टाग्राम को जो है वो ओपन कर लेना है। मान लो कि आप किसी भी रील्स वीडियो को जो है वो डाउनलोड करना चाहते हो तो आपने करना क्या है, आपने उस रील्स वीडियो को जो है वो ओपन कर लेना है। जैसे कि आपकी ये मान लो रील्स वीडियो जो है यहाँ पर है, आपने करना क्या है, आपने जो है 3 डॉट पर क्लिक करना है। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद में जो है वो आपने कॉपी लिंक कर लेना है। दोस्तों आपने ध्यान देना है, जो भी आपको रील्स वीडियो जो है वो सेव करनी है अपनी गैलरी में, आपने जो है यहाँ पर कॉपी लिंक करना है। उसके बाद में जो है ये लिंक कॉपी हो जाएगा। ऐसे ही आप अगर स्टोरी को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपने जो है वो स्टोरी का कॉपी लिंक करना है। उसके बाद में आपने करना क्या है, आपने बैक जाना है। बैक जाने के बाद में फिर आपने करना क्या है, आपने जो है वो गूगल पर जाना है। गूगल पर आने के बाद में आपने यहाँ पर एक वेबसाइट सर्च करनी है जिसका नाम है रील्स डाउनलोड। तो आपने ये वेबसाइट जो है यहाँ पर सर्च कर देनी है। दोस्तों आपने ध्यान से प्रोसेस देखना है, तभी आपकी जो है वो प्रॉब्लम सोल्व हो पाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर ही दिखेगा डाउनलोड इंस्टाग्राम रील्स ऑनलाइन। तो आपने सिंपली से यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद में आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपने करना क्या है, जो आपने कॉपी लिंक किया था उस वीडियो का, तो आपने यहाँ पर जो है वो दबा कर रख रहे हैं। उसके बाद में आपने पेस्ट कर देना है वो लिंक। उसके बाद में कर देना है आपने सर्च करने के बाद में दोस्तों आपको जो है वो फिर से थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद में आपके पास जो है वो नीचे की तरफ एक ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद में आपको जो है यहाँ पर वो वीडियो भी आ जाएगी जिसको आप डाउनलोड करना चाहते हो और नीचे की तरफ आएगा डाउनलोड का ऑप्शन। तो आपने यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपने फिर से डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर से डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरी वो रील्स जो है वो सेव हो गई। दोस्तों अगर आप ऐसे जो है वो किसी भी रील्स वीडियो को डाउनलोड करे हुए तो दोस्तों आपकी रील्स वीडियो की जो है वो आवाज़ आ जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो आज मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए हमेशा ही ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।